हेलो दोस्तों, ये किस चीज़ का पेड़ दिख रहा है आप बताइए। हमारे यहाँ तो इसे बच्चे तोता कहते हैं। तोता अच्छा कहते लग रहा है ना, खाते टेस्टी हैं। लग रहा है ना। ये बहुत टेस्टी लगता है, हमें भी आज रखे रहो, रोके बहुत रहो, अच्छा लगा। भर के ले जाना। अगर आपने भी कभी खाया है तो आप हमको कमेंट करके पीछे जरूर बताइए और सब हमारे गिरा दोगे क्या? वीडियो को ये लाइक देखिए करिए। कौन खाते हैं थैंक बच्चे। यू दोस्तों। देखिए ये जानती है, जो पका है वो अपने आप ले जाए। ले लो अनन्या, लो तुम भी। कंचन में उधर ऊपर वाला करती ना ऐसे।